So irritations and desires, we tend to imitate what they do. So what is given here is that since we are human, we will have emotions. That was just an introduction, right? Okay, this was the introduction. Further, it says social media has become a tool for self-expression, right? And we feel that we can say anything. That is what the author is trying to say, right? Okay. What's further? Let's see. Further, the author says that when we see others speaking something, we believe that we can also do that, right? And because many engage in this, we believe it is normal, right? Okay. However, when we unchecked self-expression, when it becomes a habit, it also leads to believing that all feelings are valid and that we should act only according to our emotions and impulses. So this is where the important line comes. Social media use in this way erodes our ability to regulate actions and reactions. Right? So what is the author trying to say here? The author is trying to tell us that social media has led to a lot of self-expression and lack of regulation in controlling actions based on whatever we feel, right? Okay. To illustrate, the author gives an example now. When something small irritates us, we feel that it's okay, right? But shouldn't we work on not getting irritated rather than just being okay that giving an I felt and expressing an emotion is enough? Or we feel attracted to someone who's already in a relationship. Social media makes us feel everything can be expressed, so we feel that's fine, I can tell that person. But is it really necessary that you tell that person if that person is in a different space than you, right? So basically, the lack of controlling actions, that is what the author is trying to say. The next line, this very much captures it, and let me bold this, you know. We find ourselves creating problems when we let our emotions control our actions. This should not be the case. We should be in control of our emotions and not the other way around. Okay. Self-control is healthier than randomly just, you know, keep on expressing, because that can lead to dangerous feelings, lack of control, and it can harm us and harm others as well, right? So you see, trying to capture the flow, let me just look at what I have, you know, highlighted or bolded, and run through this in a, you know, 30 seconds. So the paragraph says that we are human, we'll have emotions, but social media has brought us into a habit of expressing that we feel we can say anything. So we are kind of forgetting to regulate our actions and reactions. We are so much influenced by our present emotions that we let them control our actions. We should, according to the author, we should be in control of our emotions and not let emotions control us, because that can harm not only us, it can also harm others, right? That is what is the flow of the passage. Okay, all right. So even without going to the questions, you know, if I have to, you know, kind of think what was this passage about overall, ka agar main ek line mein central idea likhna chahun, hai na, to according to me, so un what I would say, na, you can have a slightly different central idea, but more or less passage based hota hai, to similar hi rahega. Unchecked self expression, theek hai, is a habit which bolstered and increased by social media, and it can be dangerous because it leads to lack of control, है ना? तो मोर और लेस दिस इज व्हाट आई थिंक द थीम ऑफ दिस पैसेज इज, है ना? तो एक बार गॉट इट लिखो चैट में अगर ओवरऑल थीम समझ में आ गया एवरीवन. तानिया गॉट इट? कम ऑन, लेट्स बी थोड़ा इंटरैक्टिव गाइस. नीलम गॉट इट? तुषार, श्रेया, कौन कौन आलस कर रहा है, जल्दी जल्दी बताओ. देविका गॉट इट?
विशेष गॉट इट वेरी गुड ठीक है एवरीवन दैट इज व्हाट द थीम इज सो व्हाइल रीडिंग यू जस्ट डोंट हैव टू थिंक ओनली अबाउट द कंटेंट यू आल्सो हैव टू थिंक अबाउट व्हाई इज द ऑथर राइटिंग इन अ वे व्हाट इज द काइंड ऑफ टोन सो अगर अब ना मैं इसको जस्ट मतलब थॉट प्रोसेस ऑफ गेनिंग एक्सपर्टीज पॉइंट ऑफ व्यू से लेट मी ब्रेक इट इनटू थ्री पार्ट्स ओके मैं चैट में लिख रहा हूँ देखो कॉन्टेंट वाइज वॉट वॉज दिस पैसेज अबाउट अनचेक्ड सेल्फ एक्सप्रेशन lack of control due to social media effect hai na that is the content okay agar mere ko sochna hai what is the author's tone to author is kind of criticizing right criticizing the impact of social media and also our letting ourselves get impacted uska bhi thoda wo bol raha hai na ki aisa nahi karna chahiye वॉट इज द हमने कॉन्टेंट लिख दिया है ना टोन काइंड ऑफ क्रिटिसिज्म है सोशल मीडिया का और हम लोग का भी राइट तो ओवरऑल अगर आप देखो है ना पर्पस क्या है पर्पस है कि टू टेल अस दैट बेटर टू कंट्रोल इमोशंस एंड देन एक्ट rather than other way around यही purpose है एक बार जल्दी से thumbs up दे दो अगर तुमको समझ में आ रहा है ये तीनों चीज का मतलब अब content क्या है tone क्या है purpose क्या है yes everyone right है ना तो this is how you know when you start reading anything तो आप telegram group में जो reading article आता है ना जब read कर रहे हो ना try to focus on these three things content tone and purpose agar 10 minutes hi read kar rahe ho daily theek hai end mein ek ek line likh to sakte hain ki kya tha content tone and purpose right that will help you become an expert right okay fine so question by question let me go further into this the passage speaks of an inevitable aspect of modern life which of these options best explain that to kitne questions hain isme teen theek hai What I will do, guys, I will explain each of the questions, है ना थोड़ा मोड़ा डाउट लग रहा है तो एक बार फिर से पढ़ना अगर कहीं मेजर डाउट लगे कि भाई कोई पर्टिकुलर ऑप्शन का ये वाला क्यों नहीं तो वो चैट में पूछ सकते हो एक बार पहले मैं तीनों एक्सप्लेन कर देता हूँ जिनका ऑल क्लियर वो ऑल क्लियर लिखेंगे एक बार लेट मी एक्सप्लेन ऑल थ्री ओके द पैसेज स्पीक्स ऑफ एन इनएविटेबल एस्पेक्ट ऑफ मॉडर्न लाइफ कौन सा ऑप्शन बेस्ट एक्सप्लेन करता है इंपॉर्टेंट चीज हेयर इज इनएविटेबल एस्पेक्ट इनएविटेबल मतलब अबाउट टू हैपन मॉडर्न मतलब लेट करेंट लाइफ पीपल आर एंडाउड विद अ वैरायटी ऑफ फीलिंग्स इसमें मॉडर्न और इनएविटेबल कुछ नहीं है दिस इज ऑलवेज ट्रू ठीक है इसीलिए एलिमिनेटेड मैं रीजन लिख रहा हूँ क्यों एलिमिनेट करना यही मैंने स्टार्ट ऑफ द क्लास में भी कहा था ऑप्शन को एलिमिनेट करने का रीजन सोचना होता है ठीक है पीपल विलिंगली सस्पेंडिंग द इल्यूजन क्रिएटेड बाई सोशल मीडिया रॉन्ग है ये बिकॉज पीपल आर एक्सेप्टिंग सस्पेंड कर रहा होता तो प्रॉब्लम कहाँ होता पीपल आर एक्सेप्टिंग जो सोशल मीडिया हम लोग से करवा रहा है ओके सोशल मीडिया इनक्रोचिंग मतलब ओवर पावरिंग पीपल्स लाइफ टू ऑल्टर इट ऑल्टर मतलब उसमें चेंज लाना हो सकता है होल्ड करते हैं डी सोशल मीडिया हेल्पिंग पीपल एक्सप्रेस देमसेल्फ बेटर टोन गलत है रे बेटर वाला टोन कहाँ है ना सो द ओनली ऑप्शन विच अपियर्स राइट टू मी इज ऑप्शन सी बिकॉज येस इतना तो जरूर कह सकते हैं कि सोशल मीडिया का असर पड़ रहा है कि लोगों का लाइफ उससे अब मतलब द वे वी आर लिविंग लाइफ दैट इज चेंजिंग इन अ वे सो वन का आंसर इज सी मैं लास्ट में पूछूंगा ना ऑल क्लियर या कहीं पे कोई क्लियर डाउट हो तो एक बार अभी देखते जाओ मैं फाइल शेयर भी करूंगा सो डोंट वरी लेट्स गो टू क्वेश्चन नंबर टू नॉट ऑल फीलिंग्स डिजर्व एक्सप्रेशन एक्सप्लेन द रेलिवेंस ऑफ दिस लाइन with respect to the passage okay here we go see not all feelings deserve expression har cheez bolne ki zarurat nahi hoti hai theek hai kahan liya iska relevance batana hai important relevance with respect to the passage puch raha hai theek hai understand meaning nahi puch raha hai not all feelings deserve expression ka matlab kya hai ki some things can be so this is the meaning not relevance relevance ka matlab hota hai na ki क्यों दिया है पर्पस पूछ रहा है
लॉजिक पूछ रहा है क्यों, वाई इज इट रिलेवेंट इन द पैसेज, है ना। ओके आगे देखते हैं, नॉट ऑल फीलिंग डिजर्व एक्सप्रेशन, ऑप्शन ए तो मुझे ऐसे ही दिख रहा है कि वो मीनिंग है, रेलिवेंस नहीं है। बी, सोशल मीडिया से थॉट और स्पीच का बीच का गैप नैरो हो रहा है, ये तो बताया था, होल्ड करते हैं। सी, योर एक्सप्रेशन में इंसाइट अदर्स टू एक्ट अपॉन इट, ये भी पैराग्राफ में बताया है, पैसेज में बताया है, तो होल्ड करते हैं। चेकिंग इमोशन फॉर साइलेंट कॉन्टेम्पलेशन कैन बी हेल्पफुल, मतलब शांति से बैठ के सोचोगे तो हेल्पफुल हो सकता है, ये भी बताया पैसेज में, होल्ड करते हैं। लेकिन इसका पर्टिकुलरली ये लाइन क्यों यूज किया, कहाँ यूज किया है, तो ऐसे क्वेश्चन में ना यू हैव टू गो बैक एंड चेक वेयर इज इट गिवन, कम हियर एंड सी, देखो। तो अगर पर्पस या रेलिवेंस पूछा जा रहा है ना, तो जो लाइन है ना उसका दो तीन लाइन ऊपर नीचे से पता चल जाएगा कि क्यों मेंशन है। सो आई हैव येलोड दिस पार्ट एंड सी, ये तो एग्जाम्पल था, इसको छोड़ो, पर्टिकुलर एग्जाम्पल को हटाते हैं, यहाँ से आते हैं, एक मिनट, हाँ यहाँ से पार्ट देखो। वी हैव बीन कंडीशन दैट ऑल फीलिंग्स कैन बी एक्सप्रेस्ड एंड एक्टिंग ऑन इट इज ओके, मतलब यहाँ पे ऑथर कहना क्या चाह रहा है, ऑथर ये कहना चाह रहा है कि जो भी फीलिंग आए उस पर एक्ट करने लगोगे। आगे देखो क्या लिखा है, इमोशंस कंट्रोलिंग आवर एक्शंस, है ना। तो यहाँ पर थिंकिंग और एक्टिंग के बीच का गैप को कम कर दे रहा है, ये रीजन दिया हुआ है पर्टिकुलरली फॉर दिस फ्रेज, समझे, इमोशंस कंट्रोल आवर एक्शंस, ये वाला पार्ट भी देखो, ठीक है। तो बेस्ट ऑप्शन जो थिंकिंग और एक्टिंग के बीच के गैप वाले पॉइंट को यहाँ पे एक्सप्लेन कर रहा है ना, दैट इज ऑप्शन बी। सी और डी, है ना, ये जो है सी और डी जिस टाइप के पॉइंट्स है ना वो लास्ट पैराग्राफ में दिए हैं, दैट इज नॉट मोर डायरेक्टली रेलिवेंट टू ये पर्टिकुलर वाला क्यों यूज किया गया है, समझे। इसीलिए द मोस्ट रेलिवेंट ऑप्शन वाई इट हैज बीन यूज्ड इज ऑप्शन बी, क्योंकि वहां पर उस लाइन के आगे पीछे पढ़ोगे तो समझ में आएगा कि वही बात एक्सप्लेन करना चाह रहा है, ठीक है। सी एंड डी आर मेंशन्ड इन द पैसेज बट नॉट एग्जैक्टली कि ये वाला लाइन क्यों यूज किया है, बी ज्यादा रेलिवेंट है। लेट मी जस्ट मार्क दिस हियर, टू का आंसर इज बी। ओके, क्वेश्चन नंबर थ्री एक बार देखो, पीपल्स एटीट्यूड टुवर्ड्स सोशल मीडिया एज डिस्क्राइब्ड इन द पैसेजेस, यार एटीट्यूड टुवर्ड्स समथिंग का मतलब होता है टोन, एटीट्यूड वर्ड का यूज जहाँ होता है ना आरसी में, ये टोन बेस्ड क्वेश्चन हो जाता है, ठीक है। ओके, बिलीफ इन थिंकिंग मोर अबाउट अदर्स, कहाँ, यहाँ तो सेल्फ लिखा हुआ था, रॉन्ग, अदर्स कहाँ मुद्दा है, सेल्फ ज्यादा हो जाता है। ओके, नेवर बिलीविंग इन फॉलोइंग, फिर से गलत, कहाँ, यहाँ तो हर्ड इंस्टिंक्ट है, फॉलोइंग है, नेवर बिलीविंग कहाँ है, रॉन्ग। ओके ऑल राइट, है ना, यहाँ नेवर वर्ड में प्रॉब्लम है। ओके सी, बिलीव इन अनचेक्ड सेल्फ एक्सप्रेशन, ट्रू, पैसेज में दिया जाके देख सकते हो, अनब्राइडल्ड सेल्फ एक्सप्रेशन, एंड ऐसे भी ओवरऑल ये है, सो थ्री का आंसर इज सी। ऑल राइट, तो दैट इज हाउ eliminating, not just looking at what is correct, also understanding why the other one is wrong or which one is the best answer, you have to crack RC. Now time for your feedback. All clear agar ho gaya to chat mein likho all clear, let me get an idea, aur agar maza aaya to you can also smile, you can share some smileys or thumbs up if you enjoyed, because I did, it feels good after cracking an RC. Tanya, all clear, very good. And you enjoyed, good. Neelam, all clear. Tushar, Shreya, very good. To Devika, I ideally would not want to repeat, what I would say is redo it. Ek baar reread karo, look at where ye yellow wala part hai na, main ek line bolta hu, dekho. Ek line batayenge, dekho. Repeat karne se actually I fear ki wo thoda spoon feeding na ho jaye, to ek baar reread karna hoga. Ek do cheez bata rahe hai Devika, chat mein bhi likh rahe hai, theek hai, dhyan se dekhna. Not feel all feelings deserve expression. Relevance of this line with respect to the passage. What does this mean? This means why exactly has this line been used in the passage? Kyun? Reason? Motive? Ye pooch raha hai. That is what the question means. Theek hai? To ye question ka meaning ho gaya. Theek? Ab पैसेज में जाते हैं जहां पर ये लाइन यूज किया गया है,
लाइन जो यूज किया है वहां पर क्या दिया हुआ है एक बार देखते हैं उसके पहले। इस पैराग्राफ का स्टार्ट से देखो, व्हेन समथिंग इरिटेट्स वी फील ओके टू फील बट वी आर नॉट पेशेंट वी स्टार्ट कंप्लेनिंग राइट। सोशल मीडिया इज कंडीशन दैट ऑल फीलिंग्स कैन बी एक्सप्रेस्ड वी टेंड टू थिंक दैट एक्टिंग इज ओके। ये लाइन को पढ़ो, वी टेंड टू थिंक दैट एक्टिंग ऑन एनी काइंड ऑफ स्मॉल फीलिंग इज ओके, नॉट ऑल फीलिंग्स डिजर्व एक्सप्रेशन। मीनिंग नहीं पूछ रहा है, क्या कहना चाह रहा है, क्यों इस लाइन को यूज किया है, कहना चाह रहा है कि जो चीज सोचे उस पर एक्ट करना जरूरी नहीं है। वॉट एवर यू थिंक है ना, यू डोंट नीड टू एक्ट ऑन इट। ये वाला लाइन में एग्जैक्टली लाइन का पूछा है, क्वेश्चन में देखो वही पूछ रहा है। ठीक है, अब एक बार जाके ऑप्शन बी एक बार पढ़ भी लेते हैं फिर से, इस लाइन का मतलब पूछ रहा है। बी पढ़ो, नार सोशल मीडिया की वजह से थॉट एंड स्पीच के बीच का एक्शन है ना, तो बेस्ट इस पर्टिकुलर सिचुएशन में बेस्ट वो एक्सप्लेन कर रहा है। ठीक है, वेरी गुड। और किसी को अगर डाउट होगा ना गाइस, मैं ये फाइल शेयर करूंगा, एक बार रीविजिट करना है आरसी को एक दो दिन के बाद। ठीक है, गुड, आई होप यू एंजॉयड अ वेरी इंसाइटफुल आरसी। आई विल शेयर दिस फाइल, गिव मी 1 or 2 minutes एंड देन वी विल गो टू द नेक्स्ट वन। ठीक है, 2 मिनट टाइम दो ना, 2 मिनट्स देन नेक्स्ट आरसी। एक बार ये फाइल जरा मैं क्लोज करके शेयर करता हूँ। All right, this one is an old cat RC. Generally, आजकल इतना difficult in reading नहीं आता है, but I have taken this up just to enable you to understand कि अगर थोड़ा tricky लगे तो theme और flow कैसे पकड़ना होता है ना। एक बार confirm कर दो, is the screen visible? Is the document visible? कोई भी agent confirm कर दो। Okay, thank you. All right. So, just start करते हैं। ठीक है। सब लोग ध्यान से देखो। We'll try to understand the flow first, है ना? While complex in extreme, Derrida's work has proven to be very influential in analysis of the ways in which language structures are understanding of the world and us. Okay, so Derrida's work की बात हो रही है, okay? मैं bold करूँगा कुछ कुछ चीज़ देखना ना। Derrida's work on what? Analysis of language structures our understanding. Okay, and इसके approach का क्या नाम है? Deconstruction. ओके, इन इट्स सिंपलेस्ट फॉर्म डीकंस्ट्रक्शन इज अ स्ट्रैटेजी विच अनकवर्स हिडन मीनिंग इन अ टेक्स्ट। ठीक है भाई, ओके, छुपी हुई मीनिंग को बाहर निकालता है।
एंड टेक्स्ट जरूरी नहीं है कि कोई रिटन फॉर्म ऑफ कम्युनिकेशन, राइट, कैन बी एनीथिंग, है ना, एनी सिचुएशन, एनीथिंग दैट हैपेंस, ओके, ऑल राइट. व्हाट इज एट द हार्ट ऑफ दिस अप्रोच? ही इज क्रिटिसाइजिंग व्हाट ही कंसिडर्स totalitarian impulse of the Enlightenment pursue to bring all that exists in the world under the domain of representative language, what he terms as logocentrism. Okay. Ek line mein samjha denge, samajh mein aayega. Totalitarian ka matlab hota hai na, dictatorial. All or none. Matlab, ya to fall in line or fall out. Binary, one or zero. To Derrida jo hai, Derrida ka deconstruction approach jo hai, wo kisi bhi text ya situation ko samajhne mein kehta hai, कि हिडन मीनिंग को समझने की कोशिश करें. तो इसीलिए ये अप्रोच जो है ना क्रिटिसाइज करता है टोटालिटेरियन इंपल्स. किस चीज को? टोटालिटेरियन मतलब जो रिजिड है ना, जो कट्टर है, जो मानता है कि मेरा ही तरीका सही है, नहीं तो नहीं है, राइट. तो लोगोसेंट्रिज्म उस रिजिड अप्रोच को कहते हैं. क्या है वो अप्रोच? ऐसा लैंग्वेज खोजना जो दुनिया में हर चीज को परफेक्टली डिस्क्राइब कर दे. डेरिडा के हिसाब से ऐसा एब्सोल्यूट ट्रूथ खोजने जाओगे तो गलत होगे, ओके, बिकॉज डेरिडा बिलीव कि इट लाइज, ऐसा खोजने में ना मार्जिनलाइज और डिसमिस ऑल दैट नॉट कंप्लाइज विद द पर्टिकुलर रिप्रेजेंटेशन, है ना. मतलब मार्जिनलाइज मतलब किसी चीज को ना काटना छाटना, डिसमिस मतलब हटा देना. तो डेरिडा के हिसाब से लोगोसेंट्रिज्म में जो चीज कंप्लाई नहीं करता है, कंप्लाई नहीं करना मतलब एग्री नहीं करता है, उसको वो डिसमिस कर देता है, ठीक. ट्रू, लोगोसेंट्रिज्म है ना, इन इट्स सर्च फॉर एब्सोल्यूट रिप्रेजेंटेशन, मतलब परफेक्टली जैसा सिंटैक्स है उस हिसाब से ही चले, है ना, डिफरेंस को वैल्यू नहीं किया है और अलग जो है ना उसको गलत मानता है ना. और इसीलिए ऑथर ये कहना चाह है ना कि लोगोसेंट्रिज्म जो है ये सिस्टमिक वे में असॉल्ट करता है कोई भी चीज अगर डिफरेंट है ना. और वेस्टर्न सिविलाइजेशन इसी चीज पर बिल्ट है. मतलब जो भी चीज, अब इसको एक बार ना मैं एक बार थोड़ा सा यहाँ पर एक लाइन लिखता हूँ. बेसिकली पैराग्राफ वन में क्या हो रहा है, डेरिडा जो है का एक ओपन अप्रोच है. ओपन अप्रोच मतलब हिडन मीनिंग भी देखने का कोई चीज में, ठीक है, वर्सेज लोगोसेंट्रिज्म. लोगोसेंट्रिज्म का मतलब एब्सोल्यूट अप्रोच है. एब्सोल्यूट मतलब यही तरीका से अगर मतलब सिंटैक्स फॉलो करोगे तभी सही, नहीं तो गलत. लास्ट में ऑथर इसका सोशल एंगल भी कहा है, ये बताना चाहा है कि वेस्टर्न सिविलाइजेशन इसी पे बेस्ड है. मतलब एक एग्जांपल देता हूँ, मतलब ये है कि अगर आप खाने की टेबल पे चम्मच से खाते हैं तो आप सिविलाइज्ड हैं, अगर हाथ से खाते हैं तो आप अनसिविलाइज्ड हैं. ये सोचने पे किसने मजबूर किया है? वेस्टर्न सिविलाइजेशन, राइट. अगर आप एक बिजनेस मीटिंग में कोट पैंट सूट पहन के जाते हैं तो आप सिविलाइज्ड हैं, लेकिन अगर आप लेट्स से धोती कुर्ता साड़ी पहन के जाते हैं तो आप अनसिविलाइज्ड हैं, राइट. ये किस, ये कहाँ से आया है? ये कोई ह्यूमन रेस का रेलिवेंट चीज है? बिल्कुल नहीं, है ना. ये वेस्ट जो है रूल्स बना दिया है कि ऐसे ही करोगे तो सही है, नहीं करोगे तो गलत है. ये लोगोसेंट्रिक अप्रोच है. डेरिडा कहता है कि नहीं, किसी भी चीज को इतना रिजिड मत बनाओ, उसके अंदर की चीजों को सोचने समझने की कोशिश करो. इस डेरिडा के अप्रोच को कहा जाता है डीकंस्ट्रक्शन. डीकंस्ट्रक्ट करना मतलब किसी भी चीज के तह तक, अंदर तक जाके, है ना, कि उस बात को समझने की कोशिश करना. फिर से पढ़ना पड़ेगा एक बार ना, मैंने पहली बार पढ़ा था मुझे कुछ समझ नहीं आया था, बट अब बहुत साल से ये पढ़ रहा हूँ, अब बेटर समझ में आता है. एक बार गिव मी अ राउंड ऑफ थम्स अप अगर ये बात समझ में आ रही है तुमको, कि ये केवल लैंग्वेज की बात नहीं है, ये थॉट प्रोसेस पर ही कमेंट है. फिर से रीड करना, बहुत इंपॉर्टेंट आर्टिकल है ना. एवरीवन एक दो दिन के बाद री रीड दिस आर्टिकल. तो पहला पैराग्राफ का थीम क्या है? डेरिडा का डीकंस्ट्रक्शन अप्रोच हैज बीन कंपेयर्ड विद द लोगोसेंट्रिज्म अप्रोच. ओके, ऑल राइट, अब अपन नेक्स्ट पैराग्राफ में जाएंगे. एक मिनट दो. चलो इसको देखते हैं आगे का पार्ट क्या कहना चाह रहा है. लेट्स सी. इन रिस्पॉन्स टू लोगोसेंट्रिज्म डीकंस्ट्रक्शन सेज हाउ ट्रूथ का अंडरस्टैंडिंग, मार्जिनलाइजेशन एंड ऑर्डरिंग ऑफ ट्रूथ. ओके, इसका मतलब है कि
ट्रूथ मार्जिनलाइजेशन मतलब तह तह में बांटना, लेयर्स में ब्रेक करना, ऑर्डरिंग मतलब उसको लेयर्स को ऊपर नीचे करना। मतलब अगर शॉर्ट में इस फ्रेज को समझाना चाहें, इसका मतलब है कि अगर किसी बात को तह तक मतलब गहराई तक जाके समझना है ना, तो उसको बाइनरी ऑपोजिशन से देखना पड़ता है, मतलब दोनों एंगल से। बाइनरी ऑपोजिशन का मतलब क्या हुआ, दोनों एंगल से, मतलब ये कितना कठिन होता है यार। अगर तुम लोग भी सोचो, इंसान के लिए बड़ा कठिन हो जाता है ये समझ पाना कि हम गलत हो सकते हैं, है ना। इसीलिए तो कभी किसी से अगर झगड़ा होता है, किसी दोस्त से ही, तो झगड़ा बढ़ते जाता है, या मम्मी पापा से ही, या किसी से भी, राइट। क्योंकि अपने को क्या लगता है ना, अपनी गलती हो ही नहीं सकती, सामने वाला ही गलती कर रहा है, और अगर गुस्सा आया हुआ तो और ज़्यादा बढ़ जाता है। अपन दोनों तरफ से नहीं देख सकते। किसी भी कहानी के दो पहलू होते हैं ना, जो सिक्का होता है, सिक्का का दो पहलू होता है, उसी तरीके से ऑथर कह रहा है कि अगर किसी चीज़ को अच्छे से समझना है, तह तक देखना है, तो बाइनरी ऑपोजिशन मतलब दोनों साइड से देखो। रैशनल हो सकता है तो इरैशनल भी हो सकता है, गुड हो सकता है तो बैड भी हो सकता है। दोनों एंगल से जब देखोगे ना, तब समझ पाओगे। और ज़रूरी नहीं है कि हर समय वो इक्वल हो, है ना। ये सेमियोलॉजिकल स्ट्रक्चरलिज्म ऑफ सॉशर ऐसा जब लिख कर आए ना, बिल्कुल इग्नोर कर देने का है, ठीक है। ये कोई नहीं एक्सपेक्ट करता, किसी को नहीं पता होगा कैट में ये क्या है। ये सब इस तरह का जो जार्गन है ना, उसको इग्नोर करना है, सेलेक्टिव रीडिंग करना है। खाली इतना समझना है ऑथर क्या कहना चाह रहा है यहाँ पर, कि किसी चीज़ को बेटर समझने के लिए उसके दोनों साइड्स देखने ज़रूरी हैं, और वो दोनों साइड्स ज़रूरी नहीं है कि सेम हो, है ना। अब जैसे किसी को चोट ही लग गई है, तो अब उसमें गुड क्या है यार, मतलब चोट लग गया है तो थोड़ा गड़बड़ हो ही गया है, इक्वल नहीं है ना, गुड से ज़्यादा बैड है, राइट। या किसी ने चोरी ही कर ली है, अब तो थोड़ा गुड से ज़्यादा बैड है ना। लेकिन एकदम एब्सोल्यूट ब्लैक एंड वाइट मत देखो, सामने वाले का कंडीशन भी देखो, लेकिन इक्वल होना ज़रूरी नहीं है। रादर डेरिडा के हिसाब से हायरार्कियल रिलेशनशिप होता है, समझे। मतलब किसी भी सिचुएशन में कोई भी चीज़ को देखने का नज़रिया कभी आप दोनों एंगल से देखो, मगर सिचुएशन के हिसाब से हो सकता है कि ज़्यादा गुड या ज़्यादा बैड, ज़्यादा रैशनल या ज़्यादा इमोशनल, राइट, ऐसा हो सकता है। इन दोनों के बीच का डिफरेंस ये न्यूलॉजिज्म। अगेन इस तरह के वर्ड्स पे ध्यान नहीं देना है एग्जाम में, कोई काम का नहीं है। आगे देखो इसका मतलब क्या, आगे समझा रहा है देखो कि अपोजिशनल टर्म्स दे कैन डिफर, है ना, और उनके बीच में हायरार्किकल रिलेशनशिप हो सकता है। मतलब ये है, वही चीज़ को एक्सप्लेन किया है ये वाले पार्ट में, सेम चीज़ को, है ना। अभी अगर नहीं समझ में आ रहा, इतना समझा रहे हैं, इसके बाद एक बार तुम फिर से पढ़ोगे कल परसों, तब तुमको बेटर समझ में आएगा। आसान नहीं है यार सी, ठीक है, जनरली इतना टफ आता भी नहीं है, लेकिन वी आर ट्राइंग टू अंडरस्टैंड, ओके, फ्लो पकड़ना है। यहाँ पहला पैसेज के पैराग्राफ क्या किया, डिकन्स्ट्रक्शन लोगोसेंट्रिज्म क्या है एक्सप्लेन किया, डेरिडा का अप्रोच बताया। दूसरा वाला क्या बता रहा है, हाउ डिकन्स्ट्रक्शन वर्क्स, ये बता रहा है, ठीक है, हाउ डीकंस्ट्रक्शन वर्क। इन शॉर्ट अगर मैं कहूँ तो यही बता रहा है, हाउ डीकंस्ट्रक्शन वर्क्स। और कैसे वर्क करता है भाई, तो वर्क करता है बाय बाइनरी अपोजिट्स इन हायरार्कियल रिलेशनशिप। मतलब कहीं पे कोई ऊपर, कहीं पे कोई नीचे, हायरार्कियल रिलेशनशिप। ठीक है, ओके। अब ये तुम देखो, ओवरऑल इसमें कहीं कहीं पर ऐसे टर्म्स थे जिनका मीनिंग नहीं पता है। कॉन्फिडेंस लाना सीखो कि पहले वो किसी को नहीं पता और उसकी ज़रूरत नहीं, ठीक है, नहीं तो अननेसेसरी नर्वस हो गए एग्जाम, ठीक है। सो दिस वाज पैरा नंबर टू। दो जैसे एक एग्जाम्पल दे रहे हैं, ठीक है, समझो। मान लो तुम स्कूटी से जा रहे हो या बाइक से, और एक बूढ़ी आंटी रोड क्रॉस करना चाह रही है लेकिन नहीं कर पा रही हैं। तुम देखे मगर तुम निकल लिए, क्रॉस कर गए, तुम्हें दिखा, तुम्हें लगा कि चलो कर देंगी, कोई नहीं, ठीक है, तुम क्रॉस कर गए, मतलब अपना बाइक पे निकल गए, ठीक है, ये एक सिचुएशन है। अब दूसरा सिचुएशन, तुमने देखा कि एक बूढ़ी आंटी खड़ी है और तुम बाइक से निकल रहे हो, तुम नहीं रुके लेकिन कोई और रुका, और वो आंटी को जाके रुक कर हेल्प करके क्रॉस कराया, ठीक। तो अब ये दो सिचुएशन अलग अलग है ना, इन्हीं को टेक्स्ट समझो, ठीक है। अब क्या प्योरली गुड या बैड हम लोग कह सकते हैं? अगर तुम्हारे पास लेट से बहुत ज़्यादा समय था लेकिन तुम नहीं रुके और वो आंटी परेशान थी, तो थोड़ा बैड ज़्यादा है, गुड कम। लेकिन अगर थोड़ा और सोचें, अगर पता चला कि तुम्हारा एग्ज़ाम था और 10 मिनट में पहुंचना था और लेट हो रहा था, तो तुम कुछ कर नहीं सकते थे,
तुमने किसी को कह दिया वो, या तुमने देखा कोई और कर रहा है, तुम आगे बढ़ गए, तो उतना बैड नहीं है, तुम्हारे पास भी मजबूरी थी। सिचुएशन को दोनों साइड से देखना है और कभी कुछ थोड़ा ज्यादा थोड़ा कम होगा, ये समझना ही डिकंस्ट्रक्शन का खेल है। एक राउंड थम्स अप दो अगर बात समझ में आ रही है तो। टेल मी आर वी अंडरस्टैंडिंग बेटर नाउ? गुड, वेरी गुड। मतलब ब्लैक एंड व्हाइट मत सोचो सिचुएशन का, है ना, उसके तह में जाने की कोशिश करो। ठीक है, लेट्स सी, अब लास्ट वाला पार्ट एक साथ लेते हैं और इसको फिनिश करते हैं। इसमें क्या कहना चाह रहा है, द टर्म्स आर इन स्टेट ऑफ इंटरडिपेंडेंस, मतलब जब भी तुम दो बाइनरी अपोजिट्स की बात कर रहे हो, इंटरडिपेंडेंस है, एक दूसरे पे डिपेंड करता है। मतलब गुड और इविल भी समझने के लिए ये दोनों का मतलब एक होगा दूसरा होगा तभी समझ में आएगा। जैसे कि तुमने देखा कोई और हेल्प किया तो शायद तुमको लगा कि तुम्हें भी करना चाहिए था। सो टू अंडरस्टैंड व्हाट इज गुड, यू ऑल्सो नीड टू अंडरस्टैंड व्हाट इज बैड, राइट? अदरवाइज कंपेरिजन ही नहीं होगा माइंड में, तो मीनिंगलेस हो जाता है, है ना? तो ऑथर के हिसाब से डीकंस्ट्रक्शन में एक ऑपोजिशनल अदर का एबसेंट प्रेजेंस होता है। और इसी तरीके से तो हम लोग दूसरों से सीखते हैं। जब खुद केवल आदमी करेगा ना तो उसको समझ ही में नहीं आएगा बैड क्या है, तो गुड क्या समझेगा, है ना? जब देखेगा कि कोई और कैसे है, लेट्स से स्ट्रीट पे कोई डॉग है, वो डॉग हर्ट है, अब तुम कभी देखे ही नहीं किसी इंसान को हेल्प करते हुए, तो तुमको कैसे समझ में आएगा, है ना? लेकिन तुम किसी को दो बार किसी को देखे हेल्प करते हुए, तीसरी बार शायद तुम्हारा खुद मन करेगा कि अगर तुम्हारे पास समय है तो तुम जाके कर दो। तो एब्सेंस प्रेजेंस होता है उस अदर का, ऐसा सोचना चाहिए, है ना? ओके, आगे अगर इसको हम लोग देखें, बीच का पार्ट अब उसी को फर्दर एक्सप्लेन किया है, ठीक है, मैं एक बार थोड़ा सा स्किप करके बस आगे बता रहा हूँ क्योंकि सेम चीज एक्सप्लेन है, फिर से पढ़ना अगर डाउट होगा तो। पॉइंट क्या कहना चाह रहा है ऑथर, यहाँ देखते हैं। मीनिंग इज नेवर स्टेबल वॉट एवर बी द इंटेंशन ऑफ द ऑथर ऑफ टेक्स्ट, है ना? मतलब आप फिक्स मीनिंग नहीं देख सकते हैं, है ना? आपको हमेशा सिचुएशन को समझने की जरूरत है, है ना? क्योंकि अल्टीमेटली जब लेट्स से कोई स्टोरी को रीड भी कर रहा है तो केवल अपना आदमी अपना ओपिनियन नहीं बता सकता, एनी एक्ट ऑफ इंटरप्रिटेशन में ऑथर क्या कहना चाह रहा है उसके अलावा क्या नहीं बताया है वो भी समझना जरूरी है, राइट? तभी आप सिचुएशन को बेटर समझ सकते हैं, यही ऑथर यहाँ पे बताना चाह रहा है, ठीक है? अब इसका क्या मतलब है, अब लेट्स से फॉर एग्जाम्पल एक छोटी सी कहानी सुनाता हूँ, इस लास्ट पैराग्राफ को फिर से समझना, मैं जस्ट एक बार एक्सप्लेन कर रहा हूँ एग्जाम्पल से ताकि तुम फिर से समझो तो तुम्हें बेटर समझ में आए। ऑथर क्या कह रहा है ना कि क्या कितना भी कोई कुछ लिखने वाला फिक्स करना चाहे, अल्टीमेटली बहुत कुछ ज़रूरी नहीं है कि वो एक्सप्लेन कर सके, एक मिनट दो, है ना? ये लास्ट पैराग्राफ में क्या, मीनिंग इज नॉट फिक्स्ड, इंटरप्रिटेशन डिपेंड्स ऑन वॉट इज प्रेजेंट ऑल्सो वॉट इज एबसेंट, इसको एक मिनट में एक्सप्लेन करता हूँ, ठीक है? जरा सा एक मिनट टाइम दो, मैं इतना डेप्थ में इसीलिए जा रहा हूँ ना ताकि अपन जब रीडिंग करते हैं ना समझें कि रीडिंग करने से और इम्प्रूवमेंट होगा और रेगुलर रीडिंग ज़रूरी है, है ना? एक बार देखिए इधर, लेट्स से सपोज करो दो दोस्त, ठीक है, दो दोस्त वन एंड टू स्कूटी पे जा रहे हैं और सामने एक बच्चा रोड क्रॉस कर रहा था जल्दी से दौड़ के, ठीक है? अब पहले बंदे ने अचानक से ये बच्चा दौड़ के रोड क्रॉस करने लगा, ठीक है, तो ये बंदे ने, ये लोग दोनों गप मारते हुए जा रहे थे, ठीक, गप पे लड़ा रहे थे, तो गप मार रहे थे, लास्ट में इन्होंने भी देखा तो इस बंदे ने अचानक से ब्रेक मारा, ठीक। अब इसने अचानक से ब्रेक मारा, बच्चे को लगा नहीं लेकिन बच्चा गिर गया, मतलब वो दौड़ के जा रहा था, टकराया नहीं लेकिन बच्चा को लगा स्कूटी आ रहा है तो वो गिर गया, ठीक है। इस बंदे ने ब्रेक मारा, ये कंट्रोल कर लिया, बट जो पीछे बैठा था बंदा वो गिर गया, ठीक है, ओके। अब पीछे से एक बाइक और आ रहा था, अब इस बाइक वाला एकदम इसके पास से ही जा रहा था, इसने अचानक से ब्रेक मारा तो ये बाइक वाला पीछे से आके ठोक दिया, ठीक है। लेकिन इन लोगों को कुछ हुआ नहीं, मतलब टकराया हल्का सा बट सेफ। अब यार ये देखो, ये एक सिचुएशन है, ठीक है। अब खुद से सोचो, इसकी कहानी ये बच्चा घर जाके सुनाएगा तो सुनाएगा क्या कि मैं तेजी से भागते हुए क्रॉस कर रहा था, स्कूटी आया तो मैं गिर गया। ये वन नंबर का पर्सन जो है ये क्या सुनाएगा, वन नंबर का पर्सन सुनाएगा कि
वो बच्चा, बच्चे की गलती थी, वो अचानक से क्रॉस किया तो उसको बचाने में मैं गिर गया, उसको तो बचा लिया लेकिन मेरा दोस्त गिर गया। टू नंबर वाला अपने घर में जाके अपने मम्मी पापा को क्या बताएगा कि एक बच्चा क्रॉस कर रहा था, मेरा दोस्त ब्रेक रैश मारा और मैं गिर गया, मुझे चोट लग गई। ठीक, ये थ्री नंबर वाला लेट से ये पीछे वाली गाड़ी में था, उसकी गाड़ी ठुक गई है ना, वो क्या बताएगा अपने घर जाके, वो बताएगा कि सामने वाले ने अचानक से ब्रेक मारा और मैं गिर गया। तो इस, तुमको ये समझ में आ रहा है कि कहानी डिपेंड करती है कि कौन बता रहा है और उसका इंटेंशन क्या है। गिव मी अ राउंड ऑफ थम्स अप अगर बात समझ पा रहे हो, यही ऑथर वहां कहना चाह रहा है, फिर से पढ़ना पड़ेगा अगर डाउट है तो। अंडरस्टैंड, स्टोरी कैन नॉट बी फिक्स्ड, इट डिपेंड्स ऑन हु इज राइटिंग, हु इज वॉचिंग, हु इज सेइंग। मीनिंग कैन नॉट बी फिक्स्ड, ओनली वॉट द ऑथर इज ट्राइंग टू से इज ऑथर्स ओपिनियन, यू कैन नॉट मेक इट फिक्स्ड। लास्ट लाइन ऑफ द पैसेज फिर से पढ़ता हूँ, अब यहां से समझो। नो मीनिंग कैन बी डेफिनेटिव, इट इज ओनली एन आउटकम ऑफ अ पर्टिकुलर इंटरप्रिटेशन। यही तो बात है, एक बार फिर से रिपीट करता हूं इसको। नो मीनिंग कैन बी डेफिनेटिव, इट इज जस्ट एन आउटकम ऑफ अ पर्टिकुलर इंटरप्रिटेशन। ठीक है, एक बार फास्ट रन थ्रू करते हैं इस पैसेज को। पहला पैराग्राफ बताया डीकंस्ट्रक्शन और लोगोसेंट्रिज्म में अंतर। दूसरा पैराग्राफ बताया डीकंस्ट्रक्शन बाइनरी अपोजिट्स इन अ हायरार्कियल रिलेशनशिप से वर्क करता है। एंड लास्ट में बताया कि ये रिलेशनशिप जो है, ये टर्म्स जो है वो इंटर रिलेटेड होते हैं, इंटरप्रिटेशन प्रेजेंस और एब्सेंट प्रेजेंट दोनों पे डिपेंड करता है, मीनिंग कैन नॉट बी फिक्स्ड। ठीक है, अब आते हैं क्वेश्चंस पे। नाउ इसमें थोड़ा सा हम लोग डिफरेंट खेलेंगे, मैं एक्सप्लेन करूंगा, बट अब इतना हम लोग डेप्थ में इसको डिस्कस कर चुके हैं तो आई वुड वॉन्ट कि मैं एक बार आंसर्स बताता हूँ पहले। ठीक है, जितने लोगों को क्लियर हो गया वेरी गुड, जहाँ डाउट होगा वो पूछोगे कि सर टू का ये क्यों नहीं या थ्री का ये क्यों नहीं, वो चार्ट में लिखोगे, आई विल एक्सप्लेन। ठीक, एक लेवल बढ़ा रहे हैं यहाँ पे, फुल डिटेल एक्सप्लेन नहीं कर रहे हैं, डाउट होगा तो बताएंगे। अकॉर्डिंग टू द पैसेज डेरिडा क्या बिलीव करता है, रियलिटी रैशनली हो सकता है, नहीं बिल्कुल नहीं। लैंग्वेज लिमिट्स और कंस्ट्रक्शन, नहीं, पहला पैराग्राफ में लिखा है लिमिट नहीं करता, डेरिडा का बिलीफ नहीं है, वो लोगोसेंट्रिज्म का है। यूनिवर्सल लैंग्वेज लोगोसेंट्रिज्म है, डीकंस्ट्रक्शन नहीं है। हिडन मीनिंग, यस यस यस, वन का आंसर डी। ओके, क्वेश्चन नंबर टू, टू डेरिडा लोगोसेंट्रिज्म डज नॉट इम्प्लाई, अच्छा डज नॉट पूछ रहा है। ओके, टोटालिटेरियन, यस इम्प्लाइज। ओके, डोमेन ऑफ रिप्रेजेंटेटिव, यस इम्प्लाइज, गिवन है। इंटरडिपेंडेंस ऑफ मीनिंग्स ऑफ डाइकोटोमस टर्म्स, ये तो डीकंस्ट्रक्शन था तो नॉट इम्प्लाई। डी देख लेते हैं, सप्रेस हिडन मीनिंग्स, यस इम्प्लाई। ओके, तो टू का आंसर इज सी। ऑलराइट, थर्ड, अकॉर्डिंग टू द पैसेज डेरिडा सिस्टम ऑफ बाइनरी ऑपोजिशन के बारे में क्या बिलीव करता है, बी नॉट गिवन, सी रॉन्ग फैक्ट, डी वो तो डीकंस्ट्रक्शन के बारे में बिलीव करता है, वो ऐसा कुछ नहीं। प्रायोरिटाइजेशन हायरार्की डायरेक्टली मेंशनड है, तो थ्री का आंसर ए है क्योंकि डायरेक्टली मेंशनड है, जहां बाइनरी ऑपोजिशन दिया है ना उसके नेक्स्ट पैरा में एकदम स्टार्टिंग में लिखा हुआ है क्या बिलीव करता है। ओके, फोर्थ, डेरिडा रिजेक्ट्स द आइडिया ऑफ डेफिनेटिव अथॉरिटी ऑफ द सब्जेक्ट बिकॉज, लास्ट पैरा में दिया हुआ है बाइनरी ऑपोजिट में, इसलिए नो नॉट रेलिवेंट, ये दूसरा चीज है। सी इम्प्लिसिट पावर रिलेशनशिप नॉट मेंशनड, मस्ट रेफर, डी तो रॉन्ग फैक्ट है। ए इंटरप्रिटेशन में नॉट मेक द अनसीन विजिबल, यही एक्चुअल रीजन है, मेंशन भी है। फोर का आंसर इज ए। नाउ व्हाट यू नीड टू डू इज, आई विल, अगला दो मिनट मैं एकदम हॉल्ट करके वेट कर रहा हूँ। ठीक है, जिसका ऑल क्लियर वो ऑल क्लियर लिखेंगे, जिनको कहीं पर कोई ऑप्शन में डाउट है वो ऑप्शन नंबर लिखेंगे। 11:55 बाय माई वॉच आई विल क्लियर डाउट्स एंड देन वी विल एंड। दो से तीन मिनट इसीलिए दे रहे हैं, टाइम लो, अगर कहीं पे डाउट है तो ट्राई करो पहले खुद से समझ में आए तो बेटर अंडरस्टैंडिंग होगा। गो टू द पैसेज एंड ट्राई टू अंडरस्टैंड बेटर जहां पे डाउट लग रहा है। जिसका ऑल क्लियर है ऑल क्लियर लिखते जाना एंड टू थ्री मिनट्स में आई विल क्लियर द डाउट्स।
ऑल राइट बताओ कितने लोग का क्लियर हो रहा है, किसको डाउट हो रहा है, फिर से एक्सप्लेन करना है कहीं पे तो बताओ। या एक बार घर पे रीडू करना है तो बताओ, बहुत अच्छा आरसी है, आइडियली आई वुड वांट कि फिर से पढ़ के करने का है तो करो। मुझे तो बहुत टाइम लगा था इसमें समझने में। कोई भी क्वेश्चन में डाउट हो रहा है पूछो। ओके तो मैं एक बार लेबलिंग कर दूं क्या ऑप्शंस का, सब लोग बताओ, देविका, सोनम, श्रेया, एवरीवन जल्दी से बताओ, तुषार, तान्या, विशेष, एक बार लेबलिंग कर दें। ओके ऑल राइट, तो मैं ये फाइल शेयर करूंगा तो एक बार देख लो है ना, एंड आइडियली आई वुड रिकमेंड कि एक बार इसको रीडू भी करना है। वन, अकॉर्डिंग टू द पैसेज डेरिडा बिलीव दैट, ओके ओनली ओनली रैशनल, तो नहीं रैशनल इरैशनल दोनों में बिलीव करता है, इसीलिए ये रॉन्ग है। बी, लिमिट्स आर कंस्ट्रक्शन ऑफ रियलिटी, डेरिडा बिलीव करता है, देखे तो क्या लिखा हुआ है यहाँ पर, इन्फ्लुएंशियल अप्रोच टू द एनालिसिस ऑफ वेज इन विच लैंग्वेज स्ट्रक्चर्स आवर अंडरस्टैंडिंग, है ना, लैंग्वेज स्ट्रक्चर्स आवर अंडरस्टैंडिंग लिखा है, और ऑप्शन क्या कह रहा है, लिमिट्स आर कंस्ट्रक्शन ऑफ रियालिटी, तो सही टोन नहीं है, डेरिडा ऐसा बिलीव नहीं करता। सी, यूनिवर्सल लैंग्वेज, यूनिवर्सल लैंग्वेज ये जो है ना, दिस इज अबाउट लोगोसेंट्रिज्म, दिस इज नॉट अबाउट ये डेरिडा, लोगो बिलीफ है ये, नॉट डेरिडा का बिलीफ, डेरिडा का बिलीफ तो डी कंस्ट्रक्शन है ना, अनकवर द हिडन मीनिंग, यस ये दिस इज व्हाट डी कंस्ट्रक्शन इज, है ना, ये मेंशनड है, तो ये अपने को एक बार फिर पढ़ के समझना है कि ये लेबल्स क्या मीन कर रहे हैं। ठीक है, एक बार लिखते जा रहे हैं ना, आई विल शेयर। क्वेश्चन नंबर टू, डेरिडा के लिए लोगोसेंट्रिज्म डज नॉट इम्प्लाई टोटालिटेरियन इम्प्लाई, ये दिस वन इम्प्लाइज मेंशनड है, अब ये अगर नहीं मिल रहा है ना फर्स्ट पैरा में जाके चेक करना, सब लोग समझो ये चेक करना पड़ेगा, फर्स्ट पैराग्राफ में मिलेगा आपको, डोमेन ऑफ रिप्रेजेंटेटिव लैंग्वेज मेंशनड है, ठीक है, तो इम्प्लाई कर रहा है, आपको डज नॉट वाला ऑप्शन चूज करना है। इंटरडिपेंडेंस ऑफ एंड अबाउट वॉट, ये भी इंपॉर्टेंट है, नॉट अबाउट डीकंस्ट्रक्शन, अबाउट लोगोसेंट्रिज्म, सब्जेक्ट समझो, इंटरडिपेंडेंस ऑफ मीनिंग ऑफ डाइकोटमस टर्म्स, दिस इज अबाउट डीकंस्ट्रक्शन नॉट लोगोसेंट्रिज्म, हेंस द आंसर, समझे। ओके डी, अ स्ट्रेटेजी दैट सीक्स टू सप्रेस हिडन मीनिंग्स, ये तो लिखा हुआ है कि लोगोसेंट्रिज्म ऐसा करता है, जो नहीं कंप्लाई करता है उसको डिनाई या डिसमिस कर देता है, ये भी इंप्लाइड है। ठीक है, ऑल राइट, आई होप यू आर वेरी वेल कैचिंग द थॉट प्रोसेस की एक एक ऑप्शन को कैसे इवैल्यूएट करना होता है। ऑल राइट, एंड दिस आरसी, पहला वाला चलो छोड़ो, ये वाला आरसी तो डेफिनेटली डिजर्व्स अ रीटेक, नॉट ऑन द सेम डे, एक या दो दिन के गैप के बाद इसको फिर से बनाने का है, एंड देन लुक एट द सोल्यूशन फाइल। ठीक, क्वेश्चन नंबर थ्री, अकॉर्डिंग टू द ऑथर डेरिडा, व्हाट डज डेरिडा बिलीव अबाउट द सिस्टम ऑफ बाइनरी ऑपोजिशन, डेरिडा बिलीव अबाउट बाइनरी ऑपोजिशन, ओके कहाँ दिया है भाई ये बाइनरी ऑपोजिशन, देखो अगर तुम ध्यान से देखोगे ना, यहाँ पे लिखा हुआ है कि डेरिडा का प्रोसेस क्या है, थ्रू ऑर्डरिंग ऑफ ट्रूथ बाय एस्टैब्लिशिंग सिस्टम ऑफ बाइनरी ऑपोजिशन, राइट, दे आर नॉट इक्वल, दे एग्जिस्ट इन अ सीरीज ऑफ हायरार्कियल रिलेशनशिप, ऑपोजिशनल हायरार्कियल रिलेशनशिप, ये वाला जो पार्ट है ना यहाँ पे जिनके बारे में दिया हुआ है कि
these terms are in a oppositional hierarchical relationship. तो ये कौन सा है, पैरा नंबर टू में जहां बाइनरी ऑपोजिशन मेंशन है ना, राइट, वहां पर आके एक बार फिर से पढ़ना, समझ में आएगा, ठीक है। तो पैरा नंबर टू में इसके बारे में दिया हुआ है कि इट रिप्रेजेंट्स अ प्रायोरिटाइजेशन, मतलब इक्वल अनइक्वल हायरार्की, ऊपर नीचे, ठीक है, मेंशनड इन पैरा टू, इसीलिए ये आंसर है मेंशनड इन पैरा टू। फिर से पढ़ना पड़ेगा, अगर ये क्लियर नहीं हो रहा है समझ में आएगा। रिकनसाइल्स कॉन्ट्रडिक्शंस एंड ये नॉट मेंशनड है। वीकेंस द प्रोसेस ऑफ मार्जिनलाइजेशन एंड ऑर्डरिंग, ना ना, इट्स स्ट्रेंथेंस, उल्टा लिखा है, स्ट्रेंथेंस तो रॉन्ग है, ये अपोजिट है, पढ़ के देखना अगर डाउट हो रहा है तो, ठीक है। डीकंस्ट्रक्ट्स रियलिटी, नॉट अबाउट बाइनरी ऑपोजिशन, ठीक है, इट इज अबाउट डीकंस्ट्रक्शन इन जनरल, है ना, तो ऐसा नहीं कि रॉन्ग लिख रहा है, बट इट्स जनरल अबाउट डीकंस्ट्रक्शन, हेंस ए इज बेटर देन डी, डी रॉन्ग नहीं है बट ए इज अ बेटर ऑप्शन। ओके, नाउ लेट्स गो टू क्वेश्चन नंबर फोर। व्हाई डज डेरिडा रिजेक्ट द आइडिया ऑफ डेफिनेटिव अथॉरिटी ऑफ सब्जेक्ट, डेफिनेटिव अथॉरिटी ऑफ सब्जेक्ट को क्यों रिजेक्ट कर रहा है डेरिडा, जाके देखते हैं तो जरा लास्ट पैरा में। ओके, यहां जरा देखो, दिस इंसाइट लीड्स टू डेरिडा रिजेक्शन ऑफ आइडिया ऑफ डेफिनेटिव अथॉरिटी, पहले ये लाइन पकड़ो, लास्ट में ये लाइन देखो, दिस इंसाइट लीड्स टू डेरिडाज रिजेक्शन ऑफ आइडिया ऑफ डेफिनेटिव अथॉरिटी और सब्जेक्ट, एग्जैक्टली मेंशन है ना ऐसा, तो दिस इंसाइट, तो यार ये तो इसके पहले दिया होगा, सिंपल सी बात है, जाके देखते हैं एक लाइन पहले, एनी एक्ट ऑफ इंटरप्रिटेशन मस्ट रेफर नॉट ओनली टू द व्हाट द टेक्स्ट इंटेंट बट व्हाट इज एब्सेंट, केवल जो दिख रहा है उस पर नहीं, जो नहीं दिख रहा है उसको भी समझना जरूरी है, व्हाट इज एब्सेंट पे भी ध्यान देना जरूरी है, दिस इज व्हाट द पॉइंट इज हियर। कौन सा ऑप्शन इस पे कह रहा है, अनसीन को विजिबल करने वाला, ठीक है, तो इसलिए मैं बाकी पे नहीं जा रहा हूँ, वो लाइन जाके फिर से पढ़ना, डायरेक्टली मेंशनड है एज दिस इनसाइट, तो इससे ज्यादा डायरेक्ट नहीं हो सकता है, एक बार फिर से पढ़ना पड़ेगा, ठीक है। एक राउंड थम्स अप दीजिए अगर प्रोसेस अच्छा लगा और समझ में आया कि हाँ कैसे करना है। फाइल शेयर कर रहा हूं मैं, क्लियर, नॉट एन इजी आरसी, ठीक है, इतना टफ आएगा नहीं, लेकिन लर्निंग करते जाना है एवरी डे वाइल यू आर रीडिंग। पहला वाला जो पार्ट था आज का, कॉन्टेंट टोन एंड उसका पर्पस, उस पर फोकस करो वाइल रीडिंग, यू विल बिकम एन एक्सपर्ट और विथ रेगुलर प्रैक्टिस, है ना, एकदम पक्का होगा, जस्ट फोकस ऑन द राइट थिंग्स, ठीक। सो विद दोज वर्ड्स, हैव अ सेफ एंड जॉयफुल संडे, आई विल शेयर दिस फाइल विथ यू, थैंक यू वेरी मच स्टूडेंट्स, बाय बाय, गुड डे।